तो भाई ये देख सकते हो, ये है इंडो फार्म, जो भाई दूसरे गांव से आया है टोचन करने। और भाई जगीरा की पूरी रेल बना दी है, कितने राउंड हुआ है, पूरा हार गया है अपना जगीरा। ये इंडो फार्म है भाई, देख सकते हो इसका जो लुक वगैरह है, आप बताइए। और भाई आप लोगों को टोचिंग की वीडियो डेली मिलेंगी, आप लोग वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब फॉलो और वगैरह जो भी करना है सब करके रखिए भाई। टोचिंग डेली मिलेंगी, टेंशन नहीं रहे।